नमस्कार। हम आपको बताने जा रहे हैं कि पुरानी खांसी सांस की समस्या से आप कैसे छुटकारा पाए। पुरानी खांसी व सांस की समस्या का सबसे बड़ा कारण यह है कि जब व्यक्ति को नज़ले जुकाम की समस्या काफी दिनों से चली आ रही हो और व्यक्ति इस समस्या को नजरअंदाज करते रहे और इस समस्या का कोई उपचार नहीं करने के कारण व्यक्ति को धीरे धीरे टॉन्सिल और फेफड़ों में इन्फेक्शन की समस्या बनने लगती है, जिससे व्यक्ति को खांसी व सांस की समस्या तेजी से बढ़ने लगती है। और कुछ भी ठंडा खाना और चिकनाई युक्त भोजन व खटाई आदि खाने से खांसी व सांस की समस्या ज़्यादा परेशान करने लगती है और यह समस्या धीरे धीरे शरीर में बढ़ने लगती है और व्यक्ति को सांस और खांसी की समस्या ज़्यादा परेशान करने लगती है। तो खांसी और सांस की समस्या से छुटकारा पाने के लिए हम आपको एक बहुत ही ज़बरदस्त देसी उपाय बताने जा रहे हैं। सौंठ 100 ग्राम, मुलेठी 50 ग्राम, हल्दी पिसी हुई 20 ग्राम और इस हल्दी को भून ले, काली मिर्च 10 ग्राम। इन सब को कूट पीस कर चूर्ण बना ले और इस चूर्ण को 5 ग्राम के लगभग ले और चूर्ण में 2 चम्मच शहद मिला ले। सुबह शाम इस चूर्ण मिले शहद को गर्म पानी के साथ इस्तेमाल करें। 15 दिन में ही खांसी और सांस की समस्या को आराम हो और इस दवाई का असर आपको पहले दिन से ही दिखना शुरू हो जाएगा। और इस दवाई के साथ आपको परहेज भी करना होगा। आप परहेज खटाई, चिकनाई व चावल का करें। आपको यह देसी उपाय 100% ही आराम देगा और खांसी व सांस की समस्या से हमेशा के लिए छुटकारा मिलेगा। इस देसी उपाय को आप एक बार अवश्य आजमाएं। ऐसी ही देसी दवाइयों की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें।